Hello friends, welcome back to my channel. Today I am here with my topic abortion part 2. So the next one is the incomplete abortion. When the entire product of conception are not expelled, instead part of it is left inside the uterus cavity. It means the entire product of conception not expelled in this type of miscarriage. And little bit part left inside the uterus cavity is called the incomplete abortion. Next is the clinical feature. The history of expulsion of a fleshy mass per vaginal followed by continuation of pain in lower abdomen. Continuation pain hoti hai lower abdomen region mein. Colicky in nature although in diminished magnitude. Persistence of vaginal bleeding. Aur isme kya ho jata hai? Jo vaginal bleeding hai wo bhi persistence रहने लगती है, means continuation में vaginal bleeding होने लगती है, and internal examination reveal करता है uterus smaller than period of amenorrhea, petechial cervical os often admitting tip of finger, जो cervical os में उसमें tip of finger admit होती है, verifying amount of bleeding, on examination the expelled mass is found incomplete, जब हम expelled mass को examine करते हैं तो वो इनकम्प्लीट होता है मींस उसके कुछ पार्ट्स हैं जो यूटरिन कैविटी में अभी अंदर ही पड़े हैं एंड द नेक्स्ट मैनेजमेंट मैनेजमेंट से पहले इसके यहाँ कॉम्प्लिकेशंस भी होती हैं इनकम्प्लीट मिसकैरेज की कॉम्प्लिकेशंस में परफ्यूज ब्लीडिंग हो सकती है क्योंकि रिटेन्ड प्लेसेंटल प्रोडक्ट हैं सेप्सिस इन्फेक्शन होने लगती है प्लेसेंटल पॉलिप्स बन जाते हैं मैनेजमेंट के अंदर हम क्या क्या कर सकते हैं In case of recent abortion, resuscitate in case of shock, हम resuscitate कर सकते हैं अगर shock का case है. Evacuation of retained product, जो retained product है उसको हम evacuate कर सकते हैं. Early abortion में dilatation and evacuation procedure करेंगे under the general anesthesia. And late abortion में हम क्या करेंगे? Evacuation and removal of product by ovum forceps and blunt curette. Late abortion में evacuation करेंगे और जो product है उसको हम ovum forceps और blunt curette से remove करेंगे In late cases, the dilatation and curettage operation is to be done to remove bits of tissue left behind Late cases में अगर छोटे छोटे जो bits हैं, tissues के bits हैं, अगर वो behind रहते हैं तो हम D and C का operation करेंगे The removed material is subjected to a histological examination. जो हमने material को remove किया है, उसको हम histological examination के लिए रखेंगे. Medical management में, incomplete miscarriage में भी done, like tablet, misoprostol हम दे सकते हैं. And the further next one is the missed abortion. When the fetus is dead and retained inside the uterus. जब फीटस डेड हो जाता है बट रिटेन्ड इनसाइड द यूट्रस फॉर अ वेरिएबल पीरियड इट इज़ कॉल्ड द मिस्ड अबॉर्शन और साइलेंट मिसकैरेज एंड अर्ली फीटल डिमाइस क्लिनिकल फीचर्स द फीचर ऑफ थ्रेटन अबॉर्शन फॉलोड बाय परसिस्टेंट ब्राउनिश वजाइनल ब्लीडिंग डिस्चार्ज सब्सिडेंस ऑफ प्रेगनेंसी सिम्टम प्रेगनेंसी के सिम्टम है जो सबसाइड होने लगते हैं डिक्रीज होने लगते हैं रेट्रोग्रेशन ऑफ ब्रेस्ट चेंजेस सिजेशन ऑफ यूट्राइन ग्रोथ जो यूट्राइन ग्रोथ इंक्रीज हो रही थी फंडल हाइट जो प्रेगनेंसी के ड्यूरिंग इंक्रीज हो रही थी वो भी क्या होगी सिजेशन होने लग जाएगी मींस डिक्रीज होने लग जाएगी इन द मिस्ड अबॉर्शन एंड द नेक्स्ट वन इज द फर्दर नॉन ऑडिबिलिटी ऑफ फीटल हार्ट साउंड जो फीटल हार्ट साउंड है वो भी नॉन ऑडिबल हो जाएंगी हमें कोई भी फीटल हार्ट साउंड सुनाई नहीं देगी सर्विक्स फील नॉर्मल जो सर्विक्स है वो भी नॉर्मल फील होगा फॉर्म फील होगा इम्यूनोलॉजिकल टेस्ट फॉर प्रेगनेंसी बिकम नेगेटिव जो इम्यूनोलॉजिकल टेस्ट करते हैं हम वो भी नेगेटिव होंगे रियल टाइम अल्ट्रासोनोग्राफी रिवील एंड एम्प्टी सैक जब हम अल्ट्रासोनोग्राफी करते हैं तो इसमें क्या होगा जो सैक है वो एम्प्टी रिवील होगा
in the pregnancy or the absence of fetal motion and fetal cardiac movements भी जो हैं वो भी decrease होने लग जाएंगी. And the next is the complication. The complication of missed miscarriage are fetal death, blood coagulation disorder हो सकते हैं. Management के अंदर हम क्या करेंगे? If uterus is less than 12 weeks, then the vaginal evacuation. इसमें हम क्या करेंगे? Vaginal evacuation कर देंगे. If uterus is more than 12 weeks, अगर more than 12 weeks के ऊपर हो जाएगा तो हम artificial induction करेंगे with oxytocin and prostaglandin, misoprostol 200 micrograms and dilatation and evacuation का procedure करेंगे. इसमें अब हम क्या करेंगे, जो भी मिस्ड प्रोडक्ट हैं वो हम बाहर निकाल सकेंगे आर्टिफिशियल इंडक्शन से. सो द नेक्स्ट इज़ द सेप्टिक अबॉर्शन. एनी अबॉर्शन एसोसिएटेड विद द क्लिनिकल एविडेंस ऑफ इन्फेक्शन ऑफ द यूट्रस एंड इट्स कंटेंट इज़ कॉल्ड द सेप्टिक अबॉर्शन. अगर कोई भी क्लिनिकल इन्फेक्शन हो जाएगी मदर को तो उसकी वजह से जो अबॉर्शन होगा उसे हम सेप्टिक अबॉर्शन बोलते हैं. इसके क्लिनिकल फीचर्स क्या होंगे? Pyrexia, it is an important clinical manifestation. Pain in abdomen of varying degree in almost a constant feature. Rising pulse rate rise ho jayega of 100 to 120 per minute. And internal examination ke during kya hoga? Internal examination reveal karega purulent vaginal discharge or a tender uterus, usually with a petulous os or a boggy feel of the uterus. Uterus hai wo boggy feel hoga. With pelvic findings, variable pelvic finding depend upon the spread of infection. Different types ki pelvic finding hogi jo depend karti hain spread of infection ki mother ko kitni infection hai. क्लिनिकल ग्रेडिंग, इसमें हम क्लिनिकल ग्रेडिंग देते हैं ग्रेड वन में. द इन्फेक्शन इज़ लोकलाइज्ड इन द यूट्रस. जो इन्फेक्शन है वो एक ही जगह में परसिस्ट करती है इन द यूट्रस. ग्रेड टू में द इन्फेक्शन स्प्रेड बियॉन्ड द यूट्रस, लाइक स्प्रेड बियॉन्ड द यूट्रस टू द पैरामीट्रियम, फेलोपियन ट्यूब्स एंड ओवरी एंड पैल्विक पेरिटोनियम, अदर कैविटीज में, लाइक अदर ऑर्गन में. ग्रेड थ्री में जर्नलाइज्ड पेरिटोनाइटिस हो सकता है, एंडोटॉक्सिक शॉक, जॉन्डस एंड रीनल फेलियर, जो जर्नलाइज्ड इन्फेक्शन हो जाएगी मदर को. बट इसमें क्या है, ग्रेड वन इज़ द कॉमनेस्ट एंड यूजली एसोसिएटेड विद स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन. एंड जो ग्रेड थ्री है इट इज़ ऑलमोस्ट ऑलवेज एसोसिएटेड विद इलीगल इंड्यूस्ड अबॉर्शन. जब हम इलीगल इंड्यूस्ड अबॉर्शन करवाते हैं तो जो ग्रेड थ्री की सेप्टिक अबॉर्शन की ग्रेडिंग है तो वो इलीगल इंड्यूस्ड अबॉर्शन में ही परसिस्ट करती है. अदरवाइज जो नॉर्मल सेप्टिक अबॉर्शन केसेस होते हैं उसमें ग्रेड वन ही परसिस्ट करता है, जो कि सिर्फ यूट्रस की इन्फेक्शन होती है. एंड फर्दर मोर इज़ द इन्वेस्टिगेशन ऑफ द सेप्टिक अबॉर्शन. अंडर द इन्वेस्टिगेशन ऑफ सेप्टिक अबॉर्शन फर्स्ट वन इज़ द रूटीन इन्वेस्टिगेशन. Routine investigation included the cervical or high vaginal swab is taken prior to the internal examination. इसमें हम cervical and high vaginal swab लेते हैं internal examination के लिए, blood for HB and WBC count के लिए, and urine analysis. हम urine analysis करते हैं कोई भी हमें अगर problem को detect करना है, like culture के लिए और other any type of problem. स्पेशल इन्वेस्टिगेशन में हम क्या करते हैं, अल्ट्रासोनोग्राफी ऑफ पेल्विस एंड अबडमन टू डिटेक्ट द इंट्रा यूट्राइन रिटेन प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन, फॉरेन बॉडीज. सेकेंड वन इज द ब्लड कल्चर. ब्लड कल्चर इफ एसोसिएटेड विद स्पेल ऑफ चिल्स एंड रिगर्स. कल्चर हम ब्लड कल्चर इसीलिए लेते हैं कि ब्लड की कोई इन्फेक्शन तो नहीं है. सीरम इलेक्ट्रोलाइट करते हैं, प्लेन एक्सरे करते हैं अबडमन के और चेस्ट के एक्सरे करते हैं. चेस्ट के एक्सरे क्यों करते हैं कि कहीं मदर को पल्मोनरी की कॉम्प्लिकेशन तो नहीं अराइज हो गई, लाइक एटेलेक्सिस वगैरह.
ऐसे जो होते हैं उसके लिए हम स्पेशल टाइप की इन्वेस्टिगेशन ही प्रेफर करते हैं अगर हम सेप्टिक अबॉर्शन के लिए डिटेक्ट करना है। फर्दर मोर इज़ द मैनेजमेंट। द प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट आर, फर्स्ट वन इज़ द टू कंट्रोल द सेप्सिस। जो फर्स्ट हमारा प्रिंसिपल रहा है वो है कंट्रोल करना है हमें इन्फेक्शन को, टू रिमूव द सोर्स ऑफ इन्फेक्शन। जो सोर्स है इन्फेक्शन का, मेन सोर्स है, उसको रिमूव आउट करना है। थर्ड वन इज़ द टू गिव द सपोर्टिव थेरेपी टू ब्रिंग बैक द नॉर्मल होम्योस्टैटिक एंड सेलुलर मेटाबॉलिज्म। अब हम मदर को क्या करेंगे, सपोर्टिव थेरेपी देंगे ताँ जो उसकी जो पहले वाली कंडीशन है उसकी नॉर्मल हो जाए। एंड द फोर्थ वन इज़ द टू असेस द रिस्पॉन्स ऑफ ट्रीटमेंट। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो उसका रिस्पॉन्स है ट्रीटमेंट के बाद रिस्पॉन्स है उसका, वो उसको हम चेक करेंगे। एंड ये जो हैं सारे प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट हैं, दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द फर्दर मैनेजमेंट ऑफ सेप्टिक अबॉर्शन। एंड द नेक्स्ट वन इज़ द मेडिकल मैनेजमेंट। अंडर द मेडिकल मैनेजमेंट ऑफ सेप्टिक अबॉर्शन, द फर्स्ट वन इज़ द एंटीबायोटिक ड्रग्स। इसमें हम एंटीबायोटिक ड्रग्स देते हैं। एंटीबायोटिक के अंदर क्या क्या आ जाएगा, इसमें हम ग्राम पॉजिटिव एरोब के लिए एक्वस पेंसिलिन जी 5 मिलियन यूनिट्स आईवी देंगे एवरी 6 आवरली। ए पेंसिलिन 0.5 से लेकर 1 ग्राम आईवी एवरी 12 आवरली देंगे। और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के लिए हम क्या देखेंगे, जेंटामाइसिन। जेंटामाइसिन 1.5 mg पर kg बॉडी वेट के हिसाब से आईवी एवरी 8 आवरली। एंड सेफ्ट्रोएक्सिन 1 ग्राम एवरी 12 आवरली। जो ये एंटीबायोटिक्स हैं इसे हम उसकी जो हम कल्चर कल्चर लेंगे, कल्चर से डिटेक्ट करेंगे एनारोबिक इन्फेक्शन है और नॉन एनारोबिक इन्फेक्शन है, उसी के हिसाब से हम उसको एंटीबायोटिक प्रोवाइड करेंगे। एंड द फर्दर वन इज़ द फॉर द एनारोबिक बैक्टीरिया, मेट्रिंडाजोल 500 mg आईवी एवरी 8 आवरली और क्लिंडामाइसिन 600 mg आईवी एवरी 6 आवरली। एंड द नेक्स्ट इज़ द प्रोफाइलैक्टिक एंटी गैस गैंग्रीन सीरम। इसमें हम प्रोफाइलैक्टिक एंटी गैस गैंग्रीन सीरम भी देंगे 8000 यूनिट से लेकर 3000 यूनिट ऑफ एंटी टैटनस सीरम। 8000 यूनिट हम एंटी गैस गैंग्रीन के इंसर्ट करेंगे एंड 3000 यूनिट एंटी टैटनस सीरम के IM जो कि मदर को लगाएंगे। एनाल्जेसिक देंगे टू द पेन रिलीफ एंड सिडेशन। सिडेशन हम उसको क्यों देंगे, क्योंकि वो रेस्टलेस फील कर रही है, इसीलिए हम उसको सिडेशन देंगे। ये जो है ग्रेड वन के लिए मेडिकल मैनेजमेंट है। और नेक्स्ट फर्दर आता है ग्रेड टू के लिए। ग्रेड टू के लिए हम क्या करेंगे, फर्स्ट इज़ द ब्लड ट्रांसफ्यूज़न। हम इसमें ब्लड ट्रांसफ्यूज़न कर सकते हैं मदर को। एंटीबायोटिक थेरेपी देंगे, सर्जरी करेंगे, वैक्यूएशन ऑफ द यूट्रस, पोस्टीरियर कॉल्पोटोमी, इसमें हम सर्जरी कर सकते हैं ग्रेड टू में। एंड द नेक्स्ट वन इज़ द ग्रेड थ्री। ग्रेड थ्री में एंटीबायोटिक्स थेरेपी आर डिस्कस्ड अबव। एंड द नेक्स्ट वन इज़ द लैप्रोटोमी। एंड द थर्ड वन इज़ द सपोर्टिव थेरेपी। सपोर्टिव थेरेपी में हम गैस्ट्रिक सक्शन एंड IV स्लाइन इन्फ्यूज़न कर सकते हैं सेप्टिक अबॉर्शन को ट्रीट करने के लिए। एंड द नेक्स्ट टाइप ऑफ अबॉर्शन इज़ द रिकरेंट अबॉर्शन। इट इज़ डिफाइंड एज अ सीक्वेंस ऑफ 3 or more कॉन्सिक्यूटिव स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन बिफोर द 20 वीक्स। अगर किसी मदर को, किसी प्रेग्नेंट लेडी को 3 से ज़्यादा टाइम स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन बिफोर द 20 वीक्स होता है तो हम उसे रिकरेंट अबॉर्शन बोलते हैं। इटियोलॉजी फर्स्ट ट्राइमेस्टर की, इसमें जेनेटिक फैक्टर आते हैं, एंडोक्राइन एंड मेटाबॉलिक फैक्टर, इन्फेक्शन से, इनहेरिटेड थ्रोम्बोफिलिक एजेंट, इम्यूनोलॉजिकल कॉज। इम्यूनोलॉजिकल कॉज में ऑटो इम्यूनिटी के कॉज हो सकते हैं, एलोम्यून कॉज हो सकते हैं, जहाँ कोई भी मटर्नल की जो इलनेस होती है। द नेक्स्ट वन इज़ द एटियोलॉजिकल फैक्टर फॉर द सेकेंड ट्राइमेस्टर। इसमें एनाटॉमिकल अबनॉर्मेलिटीज हो सकती हैं,
कंजेंटल अबनॉर्मेलिटीज एंड एक्वायर्ड अबनॉर्मेलिटी. अंडर द कंजेंटल अबनॉर्मेलिटी लाइक डिफेक्टिव मलेरियन फ्यूजन, एक्वायर्ड में इंट्रा यूट्रेन एडहेशंस, यूट्रेन फिब्रॉयड एंड सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंस. यू जे एनेटमिकल अबनॉर्मेलिटी अगर किसी मदर को होगी तो इसकी वजह से उसको रिकरेंट अबॉर्शन का जो रिस्क है वो भी इंक्रीज हो जाएगा. अदर कॉज रिलेटेड टू क्रॉनिक मेटरनल इलनेस, अगर मदर को कोई भी मेटरनल इलनेस होगी, इन्फेक्शन एंड अनएक्सप्लेन. इन्वेस्टिगेशन, अंडर द इन्वेस्टिगेशन वी कैन डू ब्लड ग्लूकोज, VDRL, थायराइड फंक्शन टेस्ट. ये जो इन्वेस्टिगेशन है हम इसको रिकरेंट अबॉर्शन के कॉजेज को डिटेक्ट करने के लिए करते हैं. अनदर इज द ब्लड ग्रुपिंग, टॉक्सोप्लाज्मो एंटीबॉडीज IgG एंड IgM, ऑटोम्यून स्क्रीनिंग, अल्ट्रासोनोग्राफी, हिस्टीरोसाल्पिंजोग्राफी करेंगे, कैरियोटाइपिंग, एंडोसर्वाइकल स्वैब टू डिटेक्ट द कॉज ऑफ रिकरेंट अबॉर्शन. एंड द नेक्स्ट वन इज़ द ट्रीटमेंट एंड हेल्थ एजुकेशन ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी टू द प्रेगनेंट मदर. इसमें हम मदर को कंप्लीट बेड रेस्ट के लिए बोलेंगे, अल्ट्रासोनोग्राफी टू डिटेक्ट द वायबल प्रोडक्ट. अल्ट्रासोनोग्राफी के लिए हम प्रेफर करेंगे मदर को ताँ जो वायबल प्रोडक्ट को डिटेक्ट किया जा सके. रीअश्योरेंस एंड टेंडर लविंग केयर, सर्कुलेज ऑपरेशन सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंस के लिए करेंगे. इनहेरिटेड थ्रोम्बोफिलियास के लिए हम एंटी थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी, इसमें हम हेपरिन के 5000 इंटरनेशनल यूनिट BD डेली मदर को इंजेक्ट करेंगे. इससे क्या होगा, जो मदर का जो रिस्क फैक्टर है वो डिक्रीज होने लगेंगे और मदर की जो प्रेगनेंसी है वो भी हेल्थी एंड उसके गुड आउटकम्स होंगे. थैंक्स वॉचिंग माई वीडियो. Please like, comment and subscribe my channel for further videos.